कैसे हो आज की वीडियो में। तो आज मैं दिखाने वाला कितना पानी भर गया। और ये देखो भाई एक बार, अरे अरे भाई उल्टा कैमरा था। भाई अगर उल्टा कैमरा हुआ ना भूख होगा, उल्टा कैमरा नहीं होगा भूख दिखती होगी। चल और दिखाता हूँ ऊपर से कितना पानी भर गया। एक और फोन में मैंने वीडियो बनाई थी तो वो फोन में थोड़ी सी दिक्कत हो गई। और ये देखो पानी भर गया है यहाँ तक, वहाँ तक भर गया, वहाँ तक पानी भर गया। और पानी अरे यार ये क्या करना है, कैमरा क्वालिटी अच्छी नहीं है तो यहाँ पे क्यों बनाना है इससे ब्लॉग। दूसरी जगह भी बनाता हूँ, दूसरी जगह भी देख के आता हूँ। चलो देखते हैं। ओके अब पानी कम हो गया, वरना तो ऊपर तक आ रहा था। आई थिंक ना रेन थोड़ी सी लो हो गई है, नीचे भीगा हो गई है। और वहाँ पे देखो, वहाँ पर ये सीधे तक पानी भर गया। और मैं दिखाऊंगा अभी तुम्हें इस बारिश के बाद कहाँ तक पानी भरा। भाई साहब रामपुर में रहता हूँ मैं, और यहाँ से इतना पानी भर चुका है ना, इतना पानी भर चुका है जिसने सोची ना होगी। हाँ दिखाई दे रहा है। पानी भरा है और मम्मी अभी वीडियो पर बात कर रही है और यहाँ से तुम देख सकते हो इतना पानी भर चुका है। हेलो गाइस देखो, ये देखो क्यूटी मेरी बहन, और ये देखो इसके घर में पानी भर चुका है। मैं भी देखो इसके घर में भी पानी भर गया है। हेलो बाबू दोस्तों, कॉपीराइट ना आ जाए ब्लॉग पे। यहाँ पे तो पानी भर गया यार। बाहर क्या चला गया मुझको। हेलो बच्चों, कैसी हो? मैं बच्चा नहीं हूँ भाई। अम्मा पता नहीं क्या कह रहे हैं। क्या कर रहे हो? बाहर आओगे क्या भाई? एक मैं खोल के दिखाता हूँ। ये देखो यहाँ तक पानी भर गया है और वो सामने भी देखो, मैं दिखाऊंगा वीडियो के बाद कहाँ तक पानी भरा है। अरे मैं ब्लॉग बना रहा हूँ। ये देखो यार कहाँ तक पानी भरा है इसका। होली शिट यार बहुत पानी भर गया। ये देख मैं बता दूँ कहाँ तक पानी भरा है यहाँ पे। ये देख यहाँ पे तक कार के टायर में डूबने वाले हैं, इतना पानी भर गया। है और यहाँ से भी दिखाता हूँ जहाँ पे मम्मी आ गई। पानी आना बंद हो गया मम्मी का, पता नहीं क्यों। भाई ये देखो कहाँ तक पानी भरा है। मैं तुम्हें दिखाऊंगा वीडियो के बाद कि कहाँ तक पानी भरा है। भाई अभी पानी चले जा रहा है, कब तक चलेगा पानी। थोड़ी सा पानी और मम्मी ने ऊपर का गेट भी खोल दिया है। चलो ऊपर भी देख कर आते हैं। यहाँ पे तो ज़्यादा पानी नहीं भरा लेकिन यहाँ पे तो भर गया। यानी यहाँ पे पानी यानी यहाँ पे पानी तो यहाँ तक आया था, तभी यहाँ पे भरा हुआ था नीचे तक। और यहाँ पर चुप हो रहा था। बदबू आ रही है यार। खनन क्या कर रही है मुझसे मत पूछना। ये आएगा मेरे चैनल पर ब्लॉग। मैं अभी अपना आपको बनाती हूँ। क्या तेरा होगा?